वेदांत के ऊपर करूँगा ये स्नीजिंग प्रैंक। तो ठीक है, चलिए छुपके छुपके चलते हैं वेदांत के पास। ओए वेदांत क्या कर रहा है? जो तू आंखों से देख रहा है। अच्छा ठीक है, ये देखिए वेदांत को। हाचू ठीक है, हाचू नहीं ठीक है, बहुत सही, मुझे पता है। हाचू मैं प्रैंक कर रहा था भाई, इसको तो पता चल गया है। अब चलिए अंशुमान के पास। तो फिर अंशुमान के पास हम जल्द आ रहे हैं। ओए अंशु क्या कर रहा है? मोबाइल देख रहा था। अच्छा, मैं थोड़ा वैसे सेल्फी ले रहा था। ठीक है, अच्छा जुकाम हो यार। सेल्फी है, हंस दे हंस दे हंस दे, वीडियो नहीं सेल्फी है। क्या क्या कर रहा है? अच्छा अबे क्या यार? अरे अच्छी गा रहा था, मैं क्या करूँ यार? तू कर तू कर तू कर। यार क्या प्रैंक कर रहा था भाई। अरे तू भाई भाई छोड़ दे छोड़। तो भाई लोग हम फिर से वेदांत के पास जाने वाले हो। अरे यार परफ्यूम फिर से भूल गया। तो फिर से चलो, अब बहुत डर लगने लगा है। तो फिर से चलते हैं हम अंशुमान के पास। और अंशुमान सॉरी, ऐसा छोटा सा प्रैंक कर रहा था। ठीक है, ये कैमरा है क्या? हंस दे। और मेरा ये परफ्यूम था यार, क्या ऐसा एक परफ्यूम डिओड्रेंट है। तो ठीक है, हम वेदांत के पास फिर से जाते हैं। तो इस बार मैं पूरा रेडी हूँ, तो चलिए। ओए वेदांत सॉरी यार, वो मेरा छींक आ रहा था ना, तो अब ठीक हो गया है? कुछ नहीं होगा? पता है। क्या कर रहा है? अरे जो तू आंख से देख रहा है। सॉरी यार, सॉरी। देख मुझे बहुत काम है, क्या परेशान कर रहा है? जा इसको तो देखो भाई। अरे क्या यार, तुम लोग दोनों आगे। अबे माफ कर दे यार, थोड़ा सा प्रैंक कर रहा था यार। ये प्रैंक करता, मुझे बोल रहा है प्रैंक कर रहा है। नहीं। हेलो गाइस, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और साथ ही हमारे चैनल